सर लेट्स प्ले अ गेम। आपको याद है आज से कुछ टाइम पहले आप मेरे पास आरसीटी कराने के लिए आए थे, है ना, और मैंने आपसे कहा था सर आरसीटी करवा लो, आरसीटी करवा लो, है ना। तब आपने मेरी बात नहीं सुनी थी सर, है ना। आज सर वैसे ही करते हैं, है ना। इस बार आप डॉक्टर बनोगे और मैं पेशेंट। आपको कुछ नहीं करना है सर, आपको केवल ये बोलना है कि सर प्लीज आरसीटी करा लीजिए, प्लीज आरसीटी करा लीजिए। सर पूरी शिद्दत से करना, ठीक है। मेरे पास एक ही मौका है, ओके। सर आरसीटी करा लीजिए सर, आरसीटी करा लीजिए सर, सर आरसीटी करा लीजिए। सुनाई दे रहा है, बहरा नहीं हूं मैं। पहले दांत का दर्द ठीक कर मेरा, फिर आरसीटी कराऊंगा। खड़े विच डांग खड़ के उधर हो गई लड़ाई भारी। अर्जन वैली ने हो अर्जन वैली